गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल दैट चाट का जायका। आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दी जुकाम में खांसी में खाने के लिए अदरक से बनी हुई रबड़ी, जिसके लिए हमने 100 ग्राम अदरक ली है। इसको हमने साफ धो करके ऊपर से छील लिया है। इसको आप देख सकते हो वीडियो में। अब हम इसे कद्दूकस से ग्रेट कर लेते हैं अपने अच्छे से लच्छे बना करके, और फिर हम 1 किलो इसका लिए मिल्क लेते हैं। तो वैसे हमारी वीडियो देखते रहना हम कैसे प्रिपेयर कर रहे हैं। घर पे सर्दी जुकाम भगाने के लिए घरेलू नुस्खा। गाइस आप लोग देख सकते हैं हमने अदरक को अच्छे से ग्रेट कर लिया है, इनके लच्छे बना लिए छोटे छोटे, और हम इसकी रेसिपी बनाना रेडी करते हैं। तो हमारी वीडियो देखते रहे। जिसके लिए हमने एक फ्राई पैन रख दिया है, और इसमें हमने 1 चम्मच इसमें घी डाल दिया है। अभी घी थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं। इसको घी में फ्राई कर लेंगे। जो हमने अदरक के लच्छे तैयार किए हैं तो हम इसी घी में फ्राई करेंगे। तो अब हमारा घी गर्म हो गया है गैस, तो इसमें हमने अदरक के लच्छे डाल दिए हैं, और हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेते हैं थोड़ी घी में। तो गैस हम 1 से 2 मिनट के लिए इस तरीके से भून लेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे इस तरीके से चला करके। हम 2 मिनट तक करते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने रोस्ट हो गया अदरक। तो हम इसमें 1 kg नींबू डाल देंगे। डाल दिया। तो इसको हम गाढ़े होने तक पकाते रहेंगे, जब तक ये थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी हो जाएगी। चला करके इसे हम लो फ्लेम करके पकने देते हैं। गाढ़ी होने पर हमारी रबड़ी बन करके तैयार हो जाएगी अदरक की। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं रबड़ी की तरह एकदम वो गाढ़ी हो गई है। इस तरीके से जब ये हो जाए तो इसमें हम थोड़ी सी टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें 2 टेबल स्पून हम इसमें शुगर ऐड करा देंगे। 2 से 3 टेबल स्पून। अभी हम थोड़ा और बॉईल होने देते हैं इसको। थोड़ा सा और अब गाढ़ी कर लेते हैं, जिससे कि शुगर भी ऐड हो जाए, और अच्छी खुशबू और टेस्ट के लिए हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे 1 पिंच। तो आप देख सकते हो हमने इलायची पाउडर डाल दिया है। और इसे चला के मिक्स कर देते हैं और थोड़ा और गाढ़ी होने देते हैं। तो गैस आप लोग देख सकते हैं ये हमारी अदरक की रबड़ी बन गई है बहुत ही जल्दी। ये सर्दी जुकाम में और खांसी में बहुत ही फायदा करती है, बहुत ही आराम मिलता है इससे। तो आप 2 चीज़ों से घर में जो फटाफट से ये बना सकते हैं, किसी को भी सर्दी हो जाती है। तो अगर ऐसी रेसिपी आपको घर के घरेलू नुस्खे पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियोज़।